वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा अब्दुल रहमान वल्द अब्दुल सलाम। अब्दुल रहमान आप रेडी हैं तो बेटा आ जाए। शाबाश, अपनी बुक मुझे दे दे। आपका भी होमवर्क का टेस्ट है। एक सवाल आपसे पूछना है, मैंने बेसिक चीज़ें पढ़ी हुई हैं। अच्छा मुझे अब्दुल रहमान बताओ कि ये जो नीले रंग की पट्टी नज़र आ रही है कंप्यूटर में सबसे आखिर में, इसे क्या कहा जाता है? लास्ट बार सोच के बताओ, सोच स्टेटस बार सोच के बताओ, सोच कन्फर्म बताओ, कन्फर्म आप बोलेंगे बस यही है। मेन्यू बार चलो छोड़ो यार, छोड़ो। अच्छा ऐसा है कि मैं अगर किसी भी प्रोग्राम के ऊपर अपना एरो लेके जाता हूँ तो ये छोटी सी पट्टी आ जाती है, इसे क्या कहा जाता है? नहीं आइकन तो अभी कहाँ कुछ और कहा जाता है। पहली क्लास में है ये हमारी डेस्कटॉप की क्लास। क्या नहीं, डेस्कटॉप की क्लास है यार, डेस्कटॉप। नहीं वैसे तो पहला सवाल आपका ठीक था, इसे टास्क बार की था, आपको कन्फर्म होकर बताना चाहिए था। और जो अभी मैंने आपसे पूछा है ये स्क्रीन कैप्चर आप भूल गए हैं। आ जाए मेरे सामने, शाबाश, वेरी गुड, सवाल आपका ठीक है। होमवर्क पे आप टाइप करेंगे ये चैप्टर ये एस से लिखना शुरू करें, बिल्कुल रिलैक्स हो। हाँ स्टार्ट। जी अब्दुल रहमान हमें टेस्ट दे रहा है, अभी देखते हैं कि अब्दुल रहमान फाइनली हमें क्या स्कोर देता है। अब्दुल रहमान चले लिख लें, लेकिन मैं बाकी बच्चों को बताता जाऊं कि अगर आप कोई मिस्टेक करते हैं और उसे ठीक नहीं करते तो हम एक नंबर काटने के मजाज हैं, और अगर हम उसे ठीक करते हैं हाँ फिर नहीं, अगर आप करेक्ट कर लेते हैं तो फिर नहीं। कुछ बच्चे गलतियाँ छोड़ते जाते हैं, वो इस पर तवज्जो नहीं करते कि इसको मिस्टेक को ठीक भी करना है। हालांकि तहरीर के अंदर मिस्टेक नहीं जानी चाहिए। अब्दुल रहमान और रजवान दोस्त हैं दोनों, देखते हैं कि किसकी ज़्यादा स्पीड आती है। उसकी अच्छी है, ठीक है। तो किसकी? रिजवान। हाँ रिजवान, वेरी गुड। बड़ा प्यारा है। फोर्टी फोर आपका स्कोर है जनाब, और आपने मिस्टेक की है 37। 5 नंबर अगर हम आपके काट लें 44 में से तो ये रह जाएंगे 39 रहने की वजह से 5 नंबर भी आपके कम हो जाएंगे। लेकिन फिलहाल के लिए हम इसे छूट आपको दे देते हैं, फिलहाल के लिए सिर्फ। लेकिन अगली दफ़ा हम इसे काट सकते हैं। अपनी आपकी मिस्टेक थी और आपने 1 मिनट 20 सेकंड के अंदर ये बोर्ड कंप्लीट किया है, और आपको 20 को दिए जा रहे हैं 25 में से 5 नंबर आते हैं जो हमारा पैरामीटर है उसके मुताबिक। ठीक है जी, टेस्ट आपका हो सकता है। थैंक यू।